डे 24 ऑफ गेनिंग सीरीज की शुरुआत हुई कुछ ऐसे बारिश वाले मौसम के साथ। लेकिन मुझे क्या, मैं भी निकल गया रेनकोट पहन के जिम के लिए। आज था पुल डे। वर्कआउट स्टार्ट किया वार्म अप के साथ। पहली एक्सरसाइज ली पुल अप्स एंड आज इसमें स्ट्रेट बार यूज करा 12 10 8 रेप्स। इसके बाद लैट पुल डाउन, फिर क्लोज ग्रिप से पुल डाउन, बेंट ओवर रो, सीटेड सिंगल आर्म रो, एंड में स्ट्रेट आर्म पुल डाउन। बाइसेप्स के लिए पहले डंबल कर्ल, फिर प्रीचर कर्ल, थोड़ी देर किया कार्डियो, प्लैंक, प्रोटीन पी के किया वर्कआउट खत्म। मैं मिलता हूँ आपसे कल।